ऑन द बीच एट नाइट स्टैंड्स अ चाइल्ड विद हर फादर। दोस्तों पोएट कहता है, रात में एक छोटी सी बच्ची अपने पिता का हाथ पकड़े हुए समुद्र के किनारे खड़ी है। वॉचिंग द ईस्ट द ऑटम स्काई। वो बच्ची ईस्ट की ओर देख रही है और पतझड़ का मौसम है। अप थ्रू द डार्कनेस, आसमान धीरे धीरे काले बादलों से ढक रहा है। While remaining clouds, the varial clouds in black masses spreading। और ये जो बादल है, ये बादल एकदम काले कौवे की तरह मनहूस दिखाई दे रहा है, जो धीरे धीरे सारे तारों को निगल रहे हैं। दोस्तों पोएट आगे कहता है, lower sullen and fast athwart and down the sky। और ये बादल एक तरफ से दूसरी तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं और ये बादल नीचे की ओर झुक आए हैं, जो इस सुंदर नेचर के ग्लोमी को खत्म कर रहा है। Amid a transparent, clear belt of ether yet left in the east। दोस्तों पोएट कहता है कि बस ईस्ट की ओर नीले आसमान का एक छोटा सा टुकड़ा दिखाई दे रहा है। मतलब बस इस टुकड़े को छोड़ बाकी पूरा आसमान काले बादलों से ढक गया है। Ascends large and calm the Lord Star Jupiter। और इस नीले आसमान के छोटे से टुकड़े के बीच में से सबसे बड़ा चमकीला जुपिटर दिखाई दे रहा है, जो बहुत ही शांत और सुंदर दिखाई दे रहा है। And night at hand, only a very little above, swim the delicate sisters, the Pleiades। और उसी तारे के पास में थोड़ा ऊपर 7 छोटे तारों का ग्रुप प्लेयडीज भी आसमान में स्विम करती दिखाई दे रहा है। From the beach, the child holding the hand of her father। समुद्र के किनारे अपने पिता का हाथ पकड़ी छोटी सी बच्ची। Those burial clouds that lower victorious soon to devour all। ये बच्ची इन बादलों को सभी तारों को निगलते देख रोने लगती है और ऐसा लग रहा है कि मानो ये बादल जीत रहे हो, पूरे आसमान पर उसी का राज हो। वॉचिंग साइलेंटली वीप्स। छोटी बच्ची इन सबको देख साइलेंट हो जाती है और कुछ भी नहीं बोल पाती, बस रोने लगती है। वीप नॉट चाइल्ड, वीप नॉट माई डार्लिंग। तब उस छोटी बच्ची के फादर उसे चुप कराने की कोशिश करता है। उसके फादर कहता है, रोते नहीं बच्चे, रोते नहीं मेरे प्रिय। With these kisses, let me remove your tears। उसके फादर उसे प्यार से किस करता है और उसके आंसुओं को पोंछते हैं। The ravening clouds shall not long be victorious। और आगे कहता है कि ये जो बरसाती बादल है, ये लंबे समय तक जीत नहीं पाएगा। They shall not long possess the sky, they devour the stars only in apparition। उसके फादर आगे कहते हैं कि आसमान पर उसका कब्जा ज्यादा समय तक नहीं रहेगा और एक्चुअली में तो उसने तारों को भी नहीं खाया है। Jupiter shall emerge, be patient, watch again another night, the Pleiades shall emerge। उसके फादर उस बच्चे को कहते हैं कि धैर्य रखो, जुपिटर और प्लेयाडीज फिर चमकेंगे। आज रात तुम्हें तारे नहीं दिख रहे हैं, लेकिन किसी और रात तुम स्टार्स को चमकते हुए देख पाओगे। They are immortal, all these stars, both silvery and golden, shall shine out again। वे अमर है, सारे सितारे चाहे वो गोल्डन हो या सिल्वर, वो फिर से चमकेंगे। The great stars and the little ones shall shine out again, they endure। वे महान सितारे चाहे वे छोटे हो या बड़े फिर से चमकेंगे, क्योंकि वे हमेशा वहीं पे स्थिर है। The vast immortal suns and the long enduring pensive moons shall again shine। बहुत बड़े सन और स्थिर चंद्रमा बादल के हटने के बाद फिर से चमकेंगे। ये बादल उसके चमक को कभी मिटा नहीं सकते। Then dearest child, mournest thou only for Jupiter? Considerest thou alone the burial of the stars? Something there is। उसके फादर उस बच्चे को आगे कहते हैं, तो प्यारे बच्चे, क्या तुम बस तारों को खो देने के कारण रो रही हो या फिर बस तारों के बादलों में ढक जाने के बारे में सोच रही हो? Something there is more immortal even than the stars, many the burials, many the days and nights passing away। दोस्तों पोएट आगे कहते हैं कि यहाँ तारों के मुकाबले कुछ और भी ज्यादा ही समय तक अमर है। दोस्तों यहाँ पर पोएट आत्मा की ओर इशारा करते हुए कहते हैं कि आत्मा अमर है और ये तारों या फिर दूसरे ग्रहों से भी कुछ ज्यादा समय तक अमर है। आत्मा को दफनाया जाता है, कई दिन रात गुजर जाते हैं। Something that shall endure longer even than lustrous Jupiter। कुछ ऐसा जो चमकदार जुपिटर से भी लंबा होगा। Longer than sun or any revolving satellite or the radiant sisters, the Pleiades। जो चमकदार जुपिटर, सन या दूसरे ग्रहों के चक्कर लगाने वाले ग्रहों से भी लंबा होगा और इस सुंदर प्लेयाडीज के अंत के बाद भी यूनिवर्स की सारी चीजें वैसी की वैसी ही रहेगी।
दोस्तों इस पोयम में फादर ने अपने बच्चे को ये बताने की कोशिश की है कि तारे अमर है, लेकिन ये बादल अमर नहीं है, इसीलिए वे एक बार फिर से बहुत चमकेंगे।